तो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप आप सब अच्छे होंगे और खुश होंगे। आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ 3-in-1 हेयर स्टाइलर। 3-in-1 वेगा का 3-in-1 हेयर स्टाइलर, जिससे हम हेयर क्रेम, हेयर कर्ल और हेयर स्ट्रेट तीनों कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को इसका फीचर बता देती हूँ। तो इसमें है 1 बटन ऑन टू एनी स्टाइल है, मतलब सिर्फ हम बटन से स्विच करके अपने तीनों स्टाइल को ऑन कर सकते हैं। तो इसमें सेरेमिक कोटेड प्लेट्स का यूज़ किया गया है, जो हमारे हेयर को हीट डैमेज से प्रोटेक्ट करेंगे। और सेकंड ऑफ है, अब ये स्विच ऑन और ऑफ है। इसमें है कि ये रेड लाइट जलती है, ये है पावर एलईडी इंडिकेटर। और हम यहाँ पर है 360 डिग्री स्वाइबल कॉर्ड, जिससे कि ये आराम से ये मूव कर सकता है और हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो हम आगे ट्राई करते हैं। पहले हेयर क्रेप करेंगे, फिर हेयर कर्ल करेंगे, फिर लास्ट में कोई भी हीटिंग टूल यूज़ करने से पहले हमें हेयर में सीरम या फिर एलोवेरा जेल यूज़ करना चाहिए। तो मैं सबसे पहले मैं अपने हेयर में सीरम यूज़ करूँगी। सबसे पहले मैं स्विच ऑन करूंगी, जिससे कि ये अभी हीट होना स्टार्ट हो गया है। पहले मैं हेयर क्रेम करूंगी। सबसे पहले मैं इस हेयर क्रेम करूंगी, क्योंकि हेयर क्रेम करने के बाद हेयर कर्ल अच्छे से होते हैं, ऐसा मैं सुनी है। काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छा हेयर क्रीम हुआ है। अभी हम सेकंड साइड का पोर्शन लेके करते हैं। हेयर क्रीमर की हेल्प से काफ़ी अच्छा हेयर स्टाइल बना सकते हैं। तो सब हेयर क्रीम करने के बाद अब हम हेयर कर्ल करेंगे। इसके बाद सबसे लास्ट में हम हेयर स्ट्रेट करेंगे। तो वन बाय वन करके हम हेयर कर्ल करेंगे। और कर्ल करने के बाद मैं देखती हूँ इसका रिजल्ट। काफ़ी अच्छा हेयर कर्ल किया हुआ है एक्चुअली। बहुत सॉफ्ट। अगर आपको बहुत ज़्यादा हेयर कर्ल करने, तो आप उसको थोड़ा लॉन्ग टाइम तक अगर रखेंगे तो ये बहुत अच्छा कर्ल होगा। मेरे को बहुत ज़्यादा कर्ल पसंद नहीं है, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा कर्ल नहीं करी। मैं बहुत सॉफ्ट का कर्ल कर रही हूँ, तो इसलिए ऐसा मैं कर रही हूँ। एक साइड मैंने थोड़ा ज़्यादा कर्ल किया है, एक साइड मैं बहुत सॉफ्ट सा कर्ल की हूँ। तो भी इसका कर्ल भी बहुत अच्छा है। अभी नेक्स्ट एंड लास्ट में आते हैं मेरा फेवरेट पार्ट, हेयर स्ट्रेट। तो अभी हम बिल्कुल ऐसे ही हेयर को
बिना कुछ किए हेयर स्ट्रेट करके देखते हैं कि कैसा स्ट्रेट होता है। तो चलते हैं अभी हम हेयर स्ट्रेट करने के लिए। हेयर स्ट्रेट मुझे सबसे ज़्यादा हेयर स्ट्रेट ही पसंद है। बहुत हेयर स्मूथ लग रहा है अभी मेरे को। मेरा हेयर थोड़ा सा फ्रिजी हो गया है, जिसकी हेयर ट्रीटमेंट मेरे को करनी है क्योंकि हेयर फॉल मुझे बहुत ज़्यादा हो रहा है। बहुत जल्दी ही आपको अपने हेयर ट्रीटमेंट जो मैं करने वाली हूँ मैं आपके साथ भी बहुत जल्दी शेयर करूँगी। सबको बहुत स्मूथ सा हेयर टेक्सचर मुझे मिला है। अभी मेरे हेयर थोड़े से फ्रिजी हो चुके हैं क्योंकि मेरा हेयर डैमेज बहुत ज़्यादा हो गया है। तो मैं भी एक हेयर ट्रीटमेंट भी लेके आने वाली हूँ बहुत जल्दी। मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी जो ट्रीटमेंट मैं भी करने वाली हूँ। मैं इसके बारे में बताऊँ तो ये काफ़ी अच्छा है और 999 में मेरे को मिला है। आप चेक करते रहेंगे तो कभी कभी ऑफ़र में मिल जाता है। मैं भी काफ़ी टाइम से चेक कर रही थी, चेक कर जब मेरे को लेना था, जब मैंने देखा कि ये ऑफ़र में आया है तो मैं फटाक से ऑर्डर कर ली। तो आप भी ऐसे ही कर सकते हो। आप देखते रहना क्योंकि हमेशा फ्लिपकार्ट अमेज़ॉन में ऑफ़र आते रहते हैं ऑफ़र, तो आप बिल्कुल देख के ले सकते हो। और मेरे को ये अच्छा लगा, बस इसकी एक ही प्रॉब्लम है कि इसका ये बैक हीट होता है। बाकी सब अच्छा है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर।